बाइक की चेन को टाइट करना एक रेगुलर मेंटेनेंस का पार्ट है। इसे करने के लिए सबसे पहले हम चेन के अपोजिट साइड के पिछले पहिए के बोल्ट को ढीला कर लेंगे। उसे ढीला करने के बाद चेन के साइड के बड़े वाले बोल्ट को ढीला करेंगे। पीछे एडजस्टर होते ही इसी बोल्ट के, उस एडजस्टर को 10 नंबर की चाबी से टाइट करेंगे। इतना टाइट करना है कि बाइक की चेन में 1 इंच की प्ले रह जाए। उसे टाइट करने के बाद फिर हम बड़े वाले बोल्ट को फिर से टाइट कर देंगे और फिर चेन की अपोजिट साइड के एडजस्टर को भी चेन की साइड जितना ही एडजस्ट कर लेंगे। इसके बाद हम व्हील को 2-3 बार हाथ से घुमाएंगे और पिछले पहिए के ब्रेक मारेंगे। लास्ट टाइम हमें ब्रेक मार के रखना है और फिर हम चेन की साइड के अपोजिट साइड के बोल्ट को टाइट कर देंगे।